तो अगर आपको भी आपकी MT-15 में कुछ ऐसी आवाज़ आ रही है या फिर एसी, तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हो। मैं आज आपको बताऊंगा कि ऐसी आवाज़ क्यों आती है, उसका क्या सॉल्यूशन और कितना खर्चा आएगा। आपको चले जाना है सर्विस सेंटर पे। सर्विस सेंटर पे आपका टायर खोल के वो लोग चेंज कर देंगे आपके झूले का बेरिंग एंड रॉड, जिससे कि ये आवाज़ आ रही थी वो जाम हो जाती है। इसकी वजह से होता है सब दिक्कत। तो ये थोड़ी सी महंगी आती है, मतलब इसका टोटल कॉस्टिंग बताऊँ मैं आपको तो 1300 रुपये के आसपास पड़ेगा। मैंने जो है फुटरेस्ट चेंज करवाया था, इसलिए मुझे 1544 रुपये पड़ा था टोटल। बाकी आपको 1300 रुपये पड़ेगा।